हे गाइस, नमस्ते। केम छो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं अंकिता सोलंकी आज आपके साथ एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाएंगे आलू वड़ी, जो मैंने अरबी के पत्तों से नहीं लेकिन पालक के पत्तों से क्रिएट की है। पालक के पत्ते खाने में बहुत ही फ़ायदेमंद और उसके बहुत सारे गुण हैं। वो हेयर के लिए, अस्थमा के रोगी के लिए, हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए या फिर किडनी स्टोन वाले रोगी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। पालक के गुणों का हम सभी को मालूम है। 100 ग्राम पालक में 26 किलो कैलोरी, ऊर्जा, प्रोटीन 2.0% होता है, कार्बोहाइड्रेट 2.9% होता है, नमी होती है उसमें, विटामिन में ये ए बी सी, कैल्शियम एंड लोह तत्व से प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसमें लाइफ प्रोटेक्टिव फूड भी इसे कहा जाता है। डाइजेस्ट करने में भी ये बहुत ही हेल्पफुल है। खांसी या फेफड़ों में सूजन हो तो पालक के पानी के कुल्ले करने से लाभ होता है। पालक का रस पीने से आँखों की रोशनी बढ़ती है, वो आप सभी जानते हो। ताज़े पालक का रस रोज़ पीने से आपकी मेमोरी भी बहुत बढ़ती है। इसमें आयोडीन होने की वजह से ये दिमाग में थकान से भी छुटकारा दिलाता है। ऐसे ही बहुत सारे फ़ायदे हैं पालक खाने के, तो इसीलिए मैंने आज पालक से ये सब्जी ये क्रिएट किया है, जो बहुत ही मस्त और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो में जाने से पहले अगर आपको ये मेरा चैनल हेल्पफुल लगता है तो उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे आसानी से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। लेट्स स्टार्ट। पालक के पत्तों की आलू वड़ी बनाने के लिए, पातरा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पालक के पत्ते लिए हैं, फ्रेश वाले, और उसे पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है 2 बार। और एक बार मैंने इसमें एप्पल साइडर विनेगर की थोड़ी सी बूंदें डाल के इसे साफ़ किया है, जिससे कि इसमें जो भी कीटाणु हो वो निकल जाए और एकदम फ्रेश हो जाए ये पत्ते। आप देख सकते हो कितने अच्छे पत्ते हैं। इस तरह से एकदम फ्रेश पत्ते लेने हैं आपको फ्रेंड्स। अभी मॉनसून सीजन चल रहा है तो मार्केट में आपको कहीं पे भी पालक मिल जाएगी ऐसे फ्रेश वाली, और अभी ही इसे खाने का मज़ा है क्योंकि अभी एकदम ताज़ा मिलती है। अभी हम इस सारे पत्तों में से पानी को निकाल देंगे। इस तरह से डैप करके एक अच्छा सा टॉवल लेके सारे पत्ते से पानी साफ़ कर लेंगे इस तरह से। और फ्रेंड्स, हमें इसे अलग अलग करके रखना है। मैं यहाँ पे छोटे पत्ते अलग रख रही हूँ, बड़े वाले और अच्छे वाले पत्ते अलग रख रही हूँ, और टूटे हुए पत्ते भी अलग रख रही हूँ। इसे फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम जब आलू वड़ी बनाएंगे तो उसको अंदर ऐड कर लेंगे, जिससे कि इसे फेंकने की ज़रूरत ना हो। सभी पत्ते का यूज़ कर लेंगे हम। आजकल की फास्ट लाइफ में फ्रेंड्स, छोटे बच्चे पालक की कोई भी सब्ज़ी खाना अवॉइड करते हैं, एंड उन लोगों के लिए ये बहुत ही बेहतरीन है। आँखों की रोशनी बढ़ाने में और हीमोग्लोबिन बढ़ाने में ये बहुत हेल्प करता है। इसीलिए ये सब मैंने पालक की आलू वड़ी जो क्रिएट की है वो आप भी बनाइए, आपके बच्चों को खिलाइए। देखो मैंने यहाँ पे इसको पार्ट में डिवाइड कर लिया है, छोटे पत्ते, बड़े पत्ते एंड टूटे हुए पत्ते को, जिससे कि हमें आलू वड़ी बनाने में हेल्प हो और जल्दी से बन जाए। अभी यहाँ पे मैंने 2 ग्लास भर के पानी लिया है। ये मैंने इडली कुकर लिया है, आप सादे वाली कढ़ाई भी ले सकते हो। नींबू लिया है क्योंकि नींबू से ये जो कुकर है वो काला नहीं होता है। तो चलिए उसे गर्म करने के लिए रख देते हैं। यहाँ पे मैंने 2 कप बेसन लिया है छान के। बेकिंग सोडा लिया है हाफ़ टेबल स्पून। बड़ी सौंफ ली है हाफ़ टेबल स्पून जितनी, ये ऑप्शनल है, आप लेना चाहो तो ले सकते हो। तिल लिया है 2 टेबल स्पून। नमक लिया है हाफ़ टेबल स्पून। धनिया जीरा पाउडर लिया है हाफ़ टेबल स्पून। हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर एंड
गरम मसाला, ये चारों चीज़ें आप आपके हिसाब से डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने खट्टी वाली इमली ली है एंड गुड़ लिया है। इसकी जगह आप नींबू एंड शक्कर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने मिर्ची, अदरक, लहसुन की पेस्ट ली है, धनिया पत्ती थोड़ी गार्निशिंग करने के लिए, ऑयल फ्राई करने के लिए, और 1 ग्लास पानी लिया है मैंने। और ये पत्ते ले लिए हैं मैंने 3 पार्ट में डिवाइड करके। अभी हम बैटर बनाएंगे। बैटर बनाने से पहले हम गुड़ एंड इमली का पानी बना देंगे। थोड़ी देर के लिए इन दोनों को भिजा के रखेंगे पानी में, जिससे कि ये अच्छे से मैश हो जाए। और इसके पानी से ही हमें बैटर रेडी करना है फ्रेंड्स, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो चलिए हम अभी बैटर बनाना स्टार्ट करते हैं। बैटर के लिए मैंने 2 कप बेसन लिया है छान के। यहाँ पे मैंने तिल ले लिए हैं, हाफ टेबल स्पून नमक लिया है मैंने, सॉरी फ्रेंड्स, हाफ टेबल स्पून बड़ी सौंफ ली है। यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून मिर्ची की पेस्ट एंड हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन की पेस्ट ले ली है। लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर एंड गरम मसाला, ये हमने हाफ टेबल स्पून लिया है सब। ये हमने गुड़ का पानी ले लिया है। अभी हम 1 टेबल स्पून जितना ऑयल डालेंगे इसमें, और ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते जाएंगे हाथों से, जिससे कि लम्प्स ना रहे। अभी हम इमली का पानी थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करते जाएंगे। फ्रेंड्स, हमें इस बैटर को बहुत पतला या बहुत गाढ़ा नहीं बनाना है, मीडियम थिक रखना है, जिससे कि ये अरबी के पत्ते पे जैसे लगाते हैं वैसी तरह से हमको इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। जितना पानी ऐड कर सको एकदम उतना ही डालें। पत्ते पे हमें इस बैटर को लगाना है, तो बहुत पतला होगा तो बैटर अच्छे से लगेगा नहीं, इसलिए इसे थोड़ा गाढ़ा रखना ज़रूरी है फ्रेंड्स। अभी हम इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे। फ्रेंड्स, याद रखें बेकिंग पाउडर नहीं डाल रही हूँ मैं, इसमें बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। बेकिंग पाउडर एंड बेकिंग सोडा में बहुत ही डिफरेंस होता है। इस तरीके से हम सारे लम्प्स को तोड़ देंगे। ये हमारा बैटर रेडी है। अभी हम एक जाली वाली ऐसी थाली लेंगे, उस पर थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे। उसके ऊपर हमें ये पट्टे बना के रखने हैं। वड़ी ग्रीस कर लिया है हमने। अभी हम बड़े पट्टे लेंगे। पहले हम नीचे की कॉर्नर के लिए अच्छे वाले बड़े पट्टे लेंगे और मसाला लगाते जाएंगे। सारी जगह पे इस तरह से मसाला लगाएंगे और उल्टा पट्टा ऐसे रखेंगे जिससे कि इसकी साइज़ बढ़ जाए। पालक के पत्ते वैसे छोटे होते हैं, बड़े भी मिल जाते हैं मार्केट में, लेकिन उसे वो टूट जाते हैं, तो इसलिए इस तरह से इसे रखते जाए। टूटे हुए पट्टे की भी हम लेयर कर देंगे। और लास्ट में हम अच्छे वाला ही पट्टा रखेंगे, जिससे गोल राउंड अच्छे से हो जाए। बस इस तरह से हम सारा बैटर लगा देंगे और राउंड करते जाएंगे। फिट राउंड करना है फ्रेंड्स, जिससे कि ये नरम ना लगे। ऐसे फिट राउंड करना है और इसे पूरा पैक कर देंगे। इस तरह से थोड़ा सा बैटर ऊपर से ऐसे लगा देंगे। इसके ऊपर हम, ये बड़ा पत्ता मैंने लिया है, इसके ऊपर हम बहुत सारे पत्ते रख सकते हैं, जो इस तरह से मैंने रख दिए हैं। इस तरीके से लेयर बनाते जाएंगे हम और उसे गोल करते जाएंगे। टूटे हुए पत्ते भी इस तरह से रख देंगे और लेयर बनाते जाएंगे। आप जितने पत्ते रखने चाहो उतने रख सकते हो फ्रेंड्स।
10 से 15 रखना चाहिए वैसे तो, क्योंकि फिर इसको पकने में भी टाइम बहुत जाता है। इसके लिए हमें 10 या फिर 12 पत्ते ही रखने हैं और टूटे हुए थोड़े से पत्ते। ये हमारी आलू वड़ी ऐसे बन के रेडी है। और इसे भी इस तरह से हम सारे पट्टों पे लगा लेंगे। ये हमने लगा लिया है और इसे हम स्टीम करने के लिए रख देंगे। 20 मिनट के लिए रखना है और 20 मिनट के बाद चाकू की हेल्प से चेक करते जाएंगे कि ये पका कि नहीं। पकने के बाद हम उसे ठंडा करेंगे, उसके बाद ही हम इसका कट करेंगे। ठंडा होने के बाद कट करने का मतलब ये है कि अच्छे से कट हो जाते हैं और पतले बनते हैं। अभी हम सारे पत्ते को इसलिए इस तरह से काट देंगे आलू वड़ी को, और अभी हम इस पर डीप फ्राई करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये वाले जो पत्ते अरबी वड़ी है उसे डीप फ्राई करने से उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। लेकिन अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हो तो आप इसे तड़का लगा के भी या थोड़ा सा ऑयल डाल के ऐसे भी स्टीम वाले भी खा सकते हो, ऐसे भी वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। ऐसे हमें डीप फ्राई कर लिया है इनको। देख सकते हो फ्रेंड कितने अच्छे से बन के रेडी हुई है ये आलू वड़ी, और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आप भी बनाइए, खाइए और आपके अनुभव मेरे साथ शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। ये हेल्दी रेसिपी आप भी बनाइए और आपके बच्चों को सर्व करें, ये आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग व्यूअर्स।